एक छोटे से गांव में एक ईमानदार लड़का रहता था जो हमेशा सत्य और ईमानदारी का पालन करता था। एक दिन गांव में एक व्यापारी आया जो खिचड़ी बेचते हुए दावा कर रहा था कि इसे खाने से सोने की चिड़िया प्रकट होगी। लड़के ने अपनी मेहनत की कमाई से खिचड़ी खरीदी, लेकिन अगली सुबह जब कुछ नहीं हुआ तो वह निराश हुआ। उसने व्यापारी से शिकायत की, लेकिन व्यापारी ने उसे धमका दिया। लड़के ने गांव वालों को सच्चाई बताई और सभी ने मिलकर उस धोखेबाज व्यापारी को गांव से बाहर निकाल दिया। उसकी ईमानदारी के कारण गांव वालों ने उसका सम्मान किया और वह सत्य का उदाहरण बन गया।